ये तोता को कुछ लोग मिलकर गाड़ी से एक सुनसान वीरान जगह में ले जाकर छोड़ देते हैं क्योंकि ये तोता माँ बनने वाली होती है इसलिए। लेकिन इस बेचारी तोता को कुछ समझ नहीं आता कि अब क्या करें, कहाँ जाएं। जहाँ भी देखती है रेगिस्तान, बर्फीले खाली मैदान, दूर दूर तक कोई नहीं है। फिर अचानक मौसम बिगड़ जाता है और तेज बारिश होने लगता है। तभी एक दादी माँ एक बड़ा सा छतरी लेकर अपना घर आ रही थी और दादी माँ उस तोता को देख लेती है जो बारिश में पूरा भीग चुकी है। फिर दादी माँ तोता को अपना छतरी दे देती है। उसके बाद दादी माँ को पास में ही एक ट्रैक्टर गाड़ी दिख जाती है जो बर्फ से आधा ढका हुआ है। फिर जल्दी से दादी माँ ट्रैक्टर गाड़ी से बर्फ को हटाती है और तोता को उसमें उठा के जल्दी जल्दी ट्रैक्टर को चलाने लगती है। फिर दादी माँ तोता को अपना घर में ले आती है और तोता उसी घर में बहुत सारे अंडा देती है। फिर उसी अंडों से छोटे छोटे बच्चे निकलते हैं। तोता खुशी से दादी माँ को गले लगाती है, लेकिन फिर भी दादी माँ रोने लगी क्योंकि किसी ने भी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट में प्यारा सा दिल